तो दोस्तों आज ये लड़का ले आया है भोलू अंकल की दुकान से बच्चों का एटीएम वाला इनामी कुरकुरे पैकेट और गाइजर पैकेट पे काफी सारे मजेदार मजेदार गिफ्ट और इनाम छपे हुए हैं। तो चलिए देखते हैं हमें इसमें से क्या निकलता है। और ये पैकेट देखने में भी काफी ज्यादा हेवी लग रहा है, इसलिए बिना देरी करते हुए इस पैकेट की सस्ती वाली अनपैकेजिंग करते हैं। ये कर दी मैंने इस पैकेट की सस्ती वाली अनपैकेजिंग, लेकिन इसे देखने से पहले अगर आप अच्छे बच्चे हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ऐसा नहीं करते तो मैं समझ जाऊंगा कि आप गंदे बच्चे हो, गंदे। और हाँ, 5+2 कितना होता है कमेंट में जरूर बताएं। तो यह देखो यार गाइस, हमें इसमें से कोई भी गिफ्ट नहीं निकला।